द भारत न्यूज टीवी चित्रकूट से इस वक्त बड़ी खबर। चित्रकूट / मानिकपुर रेलवे स्टेशन पर कैश से भरा मिला बैग। 90 लाख की भारी रकम से बैग मिला। जीआरपी पुलिस ने बैग लिया अपने कब्जे में। जांच में जुटी जीआरपी व आरपीएफ संयुक्त टीम। पूरा मामला मानिकपुर रेलवे स्टेशन का। द भारत न्यूज टीवी के लिए ब्यूरो चीफ बुध नारायण विश्वकर्मा खास रिपोर्ट।